हम लोग HBSC का वर्क करते ये हैं। ऊपर से आ रहा है ना, बैंड के पास, है ना? काम चालू है, हम लोग बैंड के टेस्टिंग पास कर से आ रहा रहे है। हैं। आप लोग इसमें सपोर्ट करें हमारा टेस्टिंग में, और टेस्टिंग को ज़्यादा से ज़्यादा मैं लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा। हमारा वर्क होता है बैंड के HBSC पास का से ही। गिर तो रहा है यहाँ पानी।